वंदे मातरम मित्रों, पुनः मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ इस श्रृंखला में खांसी का अंत तुरंत। जो इंसान प्याज का सेवन करे उसके लिए है ये स्पेशल, और लहसुन का, बाकी किसी और के लिए नहीं है। इसमें आप क्या काम करोगे, 1 चम्मच प्याज का रस लेना है और 10 बूंद उसके अंदर आपने डालनी है लहसुन की। इनको लेकर आपने पहले गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद अगर नाक में डाल सको तो 1-1 बूंद आप नाक में डालोगे, और अगर ना डाल सको तो कोई बात नहीं, डाल लो तो सबसे ज़्यादा फायदा पड़ेगा, आपको तुरंत राहत मिलेगी। और साथ में उसमें आपने 1 चम्मच मिला लेना शहद। शहद प्योर होना चाहिए। उसको हल्का सा गर्म कर लेना किसी चीज़ में। गर्म करने के बाद मुंह में रख के उसको चूसना है आराम से और निकल जाना है, चूसना है और निकल जाना है। करीबन आपको इस 1 चम्मच शहद को, मतलब उसके अंदर 10 बूंद आपके पास प्याज का रस, सॉरी, लहसुन का रस था, और 1 चम्मच प्याज का रस था, और 1 चम्मच शहद, टोटल आपके करीबन ये 2.25 चम्मच जूस बन गया। इसको पीने में आपको कम से कम आपको 5 से 7 मिनट लगानी है। उसको पीने के बाद 15-20 मिनट तक कुछ खाना पीना नहीं। दिन में 2 दफ़े करना, आपकी पहली खुराक में खांसी बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी। इसको पीने से पहले अपने गले की हल्के हल्के हाथ से मालिश जरूर करना, और अपने कोहनी की मालिश करना, साथ में दोनों हाथों के अंगूठे की। करने के बाद पीजिए, पीने के बाद फिर दोबारा से गले की मालिश, यहाँ पे कोहनी के पास और अंगूठे की। आप देखना आपकी खांसी बिल्कुल भाग जाएगी। आपने ये प्रक्रिया दोनों टाइम करनी है, तो आप देखना बहुत स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होगा। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। वंदे।